जजपुर ब्लॉक के अंतर्गत ग्राम पंचायत तदौद में बहते पानी में चल रहा नहर मरम्मत व लाइनिंग निर्माण कार्य। शक्ति जिले के जजपुर ब्लॉक में इन दिनों नहर मरम्मत व लाइनिंग निर्माण कार्य में जमकर भ्रष्टाचार किया जा रहा है। यह मामला दतौद का है, जहां बहते पानी में मरम्मत और लाइनिंग का लाखों रुपए का कार्य किया जा रहा है, तो वहीं लाइनिंग के कार्य में वायर ब्रिगेड मशीन की जगह बांस के डंडे से किया जा रहा है। कार्य बिना किसी विभागीय देखरेख कोटी ठेकेदार के भरोसे छोड़ दिया गया है। कार्य साइट में देखने तक नहीं जाते इंजीनियर, गड़बड़ी छिपाने के लिए गड्ढों को भरने की किया जा रहा है कार्य।